Hello and welcome everyone. So as you know that in my channel we discuss ICC, ISC English topics, and we already have 2024 material, 2024 board going batch. Can use that. Okay, you will get everything in my playlist. In the website you will get written materials that you can utilize to study, to prepare. Practice papers also you will get over there, and you can of course join my Telegram channel to stay tuned to what materials is provided and stuff. Slot Skill Board Prep is the name of the Telegram channel, and you will find the link in the description box. Of course, not forget to like, share and subscribe for more such videos. And important notice about private class batch, which is going to start from April. The first week of April is going to begin, and the admissions are going to end by the end of April. You have to write in this email ID, slotskill.contact@gmail.com. Previously जो मैंने email ID आप लोगों को दिया था पिछले videos में, वो नहीं है, ये fresh email ID है. And this is the, what you have to do is you have to write your class, state and number of desired class, and I will let you know about the details of the class. Class timings for YouTube classes are these: Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday. Tuesday 9:45, Thursday 8:30, Saturday 9:45 and Sunday 8:30. So you will get your recorded videos these days, and on and just before your exam you'll also have your live classes for doubt clarification and stuff. Available offers, which are free offers for you over here. You can share your question papers with me, and if those question papers are properly shared, if those are clear pictures and scanned ones, those will be discussed in the live classes in between. Okay, so for that you have to share the PDF, not JPG images. You have to share the PDF to that same email ID, slotskill.contact@gmail.com. So that is all about the informations. Now we will move into, so now what we are doing is we are just revising a bit of grammar part, which is also for, which you'll find in my channel. Tense is a very important portion of all the classes, 9, 10, 11, 12, 7, 8. So we are going to start that afresh. I know this is already discussed. You will get such discussions on tense previously also in my videos. But this is a new one, fresh one. My explanation perhaps will help you to understand the tense part better. Okay, so let us begin. 2025 for the topics are nightmare, that is coming very soon. Okay, maybe by the next class you will get it, and it will have wonderful images and something that you will like. So of course don't forget to watch it. So for today let's begin tense. It is day one, as you can see over here, day one of tense. You will get 3 days of tense, because the present tense, past tense and future tense, we cannot do it together, right? So we will do that one at a time. So let's move to so that you can see the whole screen. I have not shared myself over here. You will see the whole screen, you'll understand the tense part better. Now you see, tense means what time. It does not mean what work is being done. What work is being done, wo kya hai, wo verb hai, wo tense nahi hai. Tense means jo kaam ho raha hai वो कब हो रहा है, जो फ्यूचर में हो रहा है मतलब कभी बाद में होगा, पास्ट मतलब कभी पहले हो गया था ऑलरेडी, या प्रेजेंट मतलब अभी का जो मोमेंट है तब हो रहा है. टाइम क्या है, दैट इज व्हाट वी अंडरस्टैंड अबाउट टेंस. इट इज नॉट द वर्क बीइंग डन. आल्सो समटाइम्स हम लोग वर्ब के साथ ही टेंस को यूज करते हैं, जैसे शी गोज टू स्कूल. यहाँ पे टेंस और वर्ब एक साथ ही है, मतलब काम भी हो रहा है, गो वर्ड से पता चल रहा है, राइट. एंड गोज वर्ड टेल्स अस कि ये प्रेजेंट टेंस में है. So same word can have verb and tense together, but इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों एक ही चीज है. मतलब time जो काम हो रहा है वो कब हो रहा है वही tense है, और जो काम हो रहा है वो verb है. Alright, let's move to the next one. So what are the different types? We are going to the present tense today, right? As I told you. So what are the different types of present tense? We have simple present tense, the easiest one, as you all remember the simple present tense. बचपन से हम करते आ रहे हैं ये. Present continuous tense is the second one we will do. Present perfect tense is the third one we will do. We will go this way, okay? This way, this direction, and present perfect continuous tense. Once we have understood what is present perfect tense, जब हमको पता चल जाएगा कि present perfect tense क्या है, हम तब present perfect continuous करेंगे. फिर वापस से थोड़ा सा practice करेंगे ये पूरा circle.
So first one, let's see the first page. Simple present tense. First, what comes, as I told you, पहले हम करेंगे simple forms. Simple का form मतलब easiest form जो है present tense का वो करेंगे. पहले हम पूछते हैं कि use क्यों करें, present tense का use कब करें, क्यों करें. हम use तब करेंगे जब हम कोई habit के बारे में बोल रहे हैं. ठीक है, मतलब हम कुछ काम करते हैं, मतलब normally हम कहीं करते हैं, generally करते हैं. हम दोपहर को स्कूल से वापस आते हैं, हर रोज यही होता है. हम फिर इवनिंग को स्टडी करते हैं, वो भी हर रोज शायद वही होता है ना. फिर हमारे पापा चाय पीते हैं हर मॉर्निंग, तो वो भी हर मॉर्निंग, एवरी मॉर्निंग. ओके, जनरली यूजुअली ये हम करते हैं. तो अगर ऐसे वर्ड्स को जैसे एग्जांपल देखो थोड़ा, डेली, ठीक है, फिर जनरली, यूजुअली, ये सब सिचुएशंस है, मतलब वो हैबिट है, वो हम हर रोज करते हैं कि मोस्टली मोस्ट ऑफन करते हैं. तो अगर हैबिट्स हुआ, दिस इज पॉइंट नंबर वन, अगर हैबिट हुआ, या फिर अगर फैक्ट है, मतलब जैसे सन इज अ कांस्टेंट, स्टेज एट वन प्लेस ना, एक ही जगह पे है और अर्थ घूम रहा है उसके चारों. तो फैक्ट्स मतलब ये तो द अर्थ रिवॉल्व्स अराउंड द सन, ये फैक्ट है, ये कभी नहीं चेंज होगा. तो इन दैट सिचुएशन एंड इन केस ऑफ हैबिट्स वी आर गोइंग टू यूज दिस वन, सिंपल प्रेजेंट टेंस. एंड हाउ वी आर गोइंग टू यूज, लर्न होगा अगर प्लूरल है, लर्न्स होगा, एस वर्ड यूज होगा अगर सिंगुलर है, मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर में वी विल यूज एस, अदरवाइज एवरीथिंग विल यूज नो एस. तो एस यूज नहीं होगा कब, सब जगह पे एक्सेप्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर. ये याद रखना है कि फॉर एग्जाम्पल इफ आई से शी लर्न्स, लेकिन इफ आई से आई लर्न, इफ यू से सेकंड पर्सन यू लर्न, ओके, एंड थर्ड पर्सन प्लूरल दे दैट आल्सो लर्न. सो एवरीथिंग अदर देन थर्ड पर्सन सिंगुलर यूजेस दिस वन, यूजेस नो एस. So that is all. These are the examples, and if you are interested, you can also learn the formula. Subject, that means we are using one subject. For example, I, the person who is doing the work, then the verb, okay, the work that is being done. For example, I go, and the present plus verb's first form. So that is the formula of simple present tense. This is the second example which is also using the same word daily. That means this is a fact, sorry, this is a habitual truth. So in that case, we will use simple present tense. I hope this much is completely crystal clear. एकदम से समझ में आ गया है, कोई भी दिक्कत नहीं है यहाँ पे. अगर दिक्कत है तो you just write it down in the comment box. Comment box में लिखो, I will clarify it. Okay? Or we will redo the session because tense. सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, सब जगह पे टेंस का यूज आता है. इवन जब आप लोग वो ऐसे लेटर जो भी लिखना है आपको, वहाँ पे टेंस का यूज होगा. तो ये देख लो कि एकदम से समझ में आ गया है, पूरा क्रिस्टल क्लियर है. फिर सेकंड पे चलते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. ये सिंपल टेंस की जैसे, सिंपल प्रेजेंट टेंस जैसा ही है, सिर्फ कंटिन्यूअस मतलब एक काम हो रहा है. हाउ टू शो कि कोई काम मतलब अभी हो रहा है, चल रहा है वो काम. तो वी आर गोइंग टू यूज आईएनजी. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, आईएनजी का यूज करने से क्या होता है, ये हमको पता चलता है कि ये काम चल रहा है. ओके, आईएनजी. नाउ सडनली वी कैन नॉट से ना विद द सब्जेक्ट, वी सडनली कैन नॉट से वर्ब प्लस आईएनजी. मतलब मैं ऐसे तो नहीं बोल सकती कि आई गोइंग, आई कमिंग. दिस पार्ट इज आल्सो इम्पोर्टेंट. इसको बोलते हैं हेल्पिंग वर्ब, मतलब जो मेन वर्ब को हेल्प करता है. ओके, सो एम, इज, आर, ये कब यूज करते हैं, जब आई का सब्जेक्ट आई हुआ तो वी विल यूज एम. ओके, दिस वन आई के साथ एम होता है. ओके, थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ इज होता है. ओके, एंड रेस्ट ऑफ इट, दैट मींस सेकंड पर्सन, थर्ड, सेकंड पर्सन मतलब यू. ओके, थर्ड पर्सन प्लूरल मतलब दे, ऑल दीज विल यूज आर. ओके, दीज आर द थ्री हेल्पिंग वर्ब्स दैट वी यूज फॉर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. सेम, ये सेम फॉर्मूला है, सिर्फ ये हेल्पिंग वर्ब का बॉक्स चेंज हो जाएगा व्हेन दिस विल बी पास्ट टेंस. इफ इट इज प्रेजेंट टेंस, दीज आर द हेल्पिंग वर्ब्स दैट यू कैन सी ओवर हियर. वंस व्हेन इट बिकम्स पास्ट कंटीन्यूअस टेंस, सारे फॉर्मूला सेम रहेंगे, सिर्फ ये जो हेल्पिंग वर्ब्स का बॉक्स है ये चेंज हो जाएगा. ऑलराइट, सो नाउ वी विल सी द डेफिनेशन आल्सो. ओके, एक्शंस टेकिंग प्लेस नाउ और टेम्पररी एक्शंस, मतलब फॉर एग्जाम्पल सी दिस पिक्चर, ये
ये what is happening in this picture? This girl is jogging, right? So after some time ये खत्म हो जाएगा, इसका jogging खत्म हो जाएगा, इसका walk खत्म हो जाएगा, whatever she is doing, ये end हो जाएगा, that will end. So these are temporary actions, but it is continuing और वो चल रहा है वो present moment में, okay? Example, I am running. I के साथ am होता है, she के साथ is होता है. If she के जगह पे they होता तो we would have written they are finishing their homework, ठीक है? How do we understand that this is present tense? Sometimes sentence में दिया हुआ नहीं रहता है कि इसको simple present tense में लिखूं. So we will check the there are hints रहता है sentence में hints रहता है वो हम use करेंगे. यहाँ पे देखो now है, now का मतलब है present moment. तो we will write am running, not was running. Okay? Was running is past continuous. Okay? So this much तो हमने पहले कहीं already सीख लिया है and we are well aware of this. ये टेंस का यूज सिर्फ आईसीएसई बोर्ड में नहीं होता है, जो भी बोर्ड है, जो भी क्लास में आपको टेंस पता होना चाहिए फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट. तो इसीलिए आई एम डूइंग दिस इन सच डिटेल. अच्छे से देख लो, ओके? ज्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा, थोड़े थोड़े करके करेंगे. प्रेजेंट टेंस आज करेंगे, पास्ट टेंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे. So we are moving into ये जो pictures I have used ना, ये याद रखना, इससे आसानी होगा याद करने में, okay? और ये formula जो है वो भी अगर useful है तो लिख लेना. Let's move to present perfect tense. Present perfect tense, इसमें perfect का word use हो रहा है. ये थोड़ा सा मतलब किसी चीज को एकदम perfect करने में थोड़ा सा दिक्कत आता है ना, तो वैसे ही इसको भी थोड़ा सा मतलब normal simple tense, simple present form का जो आता है उससे थोड़ा सा ही डिफरेंट है. कैसा है? लेट्स सी. इसमें जो हेल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट का यूज तो है ही. फॉर एग्जांपल आई सब्जेक्ट यूज करते हैं. ये थोड़ा सा याद रखो, ओके? हैज और हैव, ये मैं बताती हूँ, कोई भी क्लास मतलब 11 12 का स्टूडेंट्स भी इसमें गलती कर देते हैं, ओके? एंड दे यूज मार्क्स. प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को याद थोड़ा सा ठीक से याद रखो. Has कब यूज करते हैं सिंगुलर में, have कब यूज करते हैं प्लूरल में. मतलब I अगर हो सिंगुलर मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर, ऑलवेज सिंगुलर मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर, ठीक है? तो अगर यहाँ पे सब्जेक्ट की जगह में हमने लिखा कि she, तो कौन सा यूज करेंगे? She has, क्योंकि वर्ब का क्या होगा? She has. See, हम लोग जब छोटे थे तब हम लोग ऐसे ब्लॉक में नहीं पढ़ते थे कि eat, ate, eaten, cut, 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 ओके? फिर और बताओ, hate, hated, hated. तो थ्री फॉर्म्स होता था, एक प्रेजेंट का फॉर्म है, एक पास्ट का फॉर्म है, एक पार्टिसिपल का फॉर्म है. वर्ब्स फर्स्ट फॉर्म, वर्ब्स सेकंड फॉर्म, वर्ब्स थर्ड फॉर्म. तो इसमें पार्टिसिपल का फॉर्म मतलब थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब वो यूज करना है. तो इसमें अगर ईट वर्ब हुआ तो हम लिखेंगे शी हैज ईटन, ई ए टी ई एन. और अगर दे हुआ कि आई हुआ और फिर यू हुआ, एनीथिंग अदर देन थर्ड पर्सन सिंगुलर, we will use have. मतलब they have eaten, I have eaten, you have eaten. ठीक है? तो this is the formula, you can remember this. ये एकदम से याद कर लो, कभी भूलना नहीं. Now we will see when are we supposed to use present perfect tense. हमको तो पता ही already simple present tense तो है. suddenly present perfect tense का use कब करें? This is very important. Okay? अगर notes लिख रहे हो तो ये फॉर्मूला लिख लो, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है, ओके? और फिर ये लिखो इमीडिएट पास्ट, सिर्फ इतना सा काम चल जाए. इमीडिएट पास्ट में है या फिर इफेक्ट स्टिल कंटिन्यूज इन द प्रेजेंट. मतलब फॉर एग्जांपल इमीडिएट पास्ट का एग्जांपल एग्जांपल नंबर 1 है, ठीक है? मतलब अभी अभी फिनिश किए हैं. जैसे अभी अभी हमने क्या पढ़ा, अभी अभी हमने क्या किया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस किया ना. तो अभी हाउ विल आई से आई हैव जस्ट फिनिश्ड स्टडीइंग प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. अभी अभी फिनिश किए हैं, ये जस्ट हिंट है कि प्रेजेंट परफेक्ट होगा. मतलब अभी अगर आपको जस्ट वर्ड दिखे तो ये होगा ही होगा, क्या होगा? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होगा, ठीक है? जस्ट फिनिश मतलब अभी अभी फिनिश किए हैं, तो उस हिसाब से ये इमीडिएट पास्ट हुआ, तो इसीलिए ये हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. सॉरी. और एक चीज है, जब हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज करते हैं वो क्या है, जब उसका इफेक्ट अभी भी प्रेजेंट में है. फॉर एग्जांपल आई कट माय फिंगर, ठीक है? मतलब ये क्या हुआ, इसका इफेक्ट मतलब फिंगर तो हो गया, मतलब वो हम कट कर लिए पहले ही, वो कट गया पहले ही, लेकिन अभी भी ब्लीडिंग हो रहा है. इसको कैसे समझाएं? We will write she has cut her finger. अगर उसका, for example, हमने बिरयानी का प्लेट खाया और फिर पेट में अभी भी दर्द है, ठीक है?
तो आई हैव बीन सफरिंग और आई हैव ईटन बिरयानी ऐसे लिखेंगे, उसका इफेक्ट अभी भी है, कोई भी इफेक्ट हो सकता है, मतलब आपको इतना टेस्ट अच्छा लगा कि आप उसमें खोए हुए हैं, ऐसा हो सकता है कि अभी पेट में दर्द है, अभी लूज मोशन हो रहा है, कोई भी इफेक्ट कंटिन्यू हो चल रहा है प्रेजेंट में भी, पास्ट का कुछ इफेक्ट चल रहा है प्रेजेंट में, वो भी हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है, मतलब इमीडिएट पास्ट में हुआ या फिर इसका इफेक्ट कंटिन्यूज इन द प्रेजेंट, ओके, दिस मच इफ यू राइट यू विल गेट अ क्लियर आइडिया ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, आई होप इट इज क्लियर। यहाँ पे फिर से मैंने लिख दिया है आई वी यू दे, मतलब सारे चीज एक्सेप्ट द थर्ड पर्सन सिंगुलर विल यूज हैव, और अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर में क्या है, ही फॉर मेल, शी फॉर फीमेल एंड इट फॉर द न्यूट्रल जेंडर, ये तीनों के लिए सिर्फ हैज होता है। सो दैट इज ऑल अबाउट योर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अभी लास्ट जो रह गया है वो क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। व्हाट इज दिस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस परफेक्ट, तक तो हमें पता ही है, हम सब्जेक्ट यूज कर रहे थे, हैज और हैव यूज कर रहे थे पहले, ये भी पता है प्रेजेंट परफेक्ट के जैसे, ठीक है, हैज मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए हैज, हैव मतलब सारे जो भी थर्ड पर्सन सिंगुलर छोड़ के हैं सारे को वी विल यूज हैव। सो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में एक्स्ट्रा क्या है, we will use this continuous mein I already said na ki we will use ing with the verb, now sirf aise I have coming aise to nahi likh sakte hain, helping verb chahiye hoga, ye hai helping verb hamara been, theek hai, ye connect karte iske sath isko, ye in dono ko connect karta hai ye wala word been, okay, agar aap 9th 11th 12th mein ho aapko pata hi hoga ki active passive mein hum ye iska use karte hain been, तो सब्जेक्ट प्लस हैव और हैज बीन प्लस वर्ब प्लस आईएनजी, ठीक है, दिस इज द फॉर्मूला। नाउ कब यूज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस, ये भी देख लो, एक्शन दैट स्टार्टेड इन द पास्ट एंड कंटिन्यूइंग इन द प्रेजेंट, मतलब क्या है, सोचो कि आप रात को एक बुक पढ़ने के लिए बैठे, फिर अभी भी मॉर्निंग तक भी वो बुक पढ़ रहे हो और वो अभी खत्म नहीं हुआ है, वो चल भी रहा है अभी भी पढ़ रहे हो प्रेजेंट में, तो उसको कैसे लिखे, आई कैन नॉट से नो आई रेड द बुक, पास्ट में तो नहीं लिख सकते क्योंकि वो तो अभी भी मॉर्निंग में भी तो आप रीड कर रहे हो, तो कंटिन्यू कर रहा है पास्ट के मोमेंट में शुरू हुआ, ठीक है, ये सोचो पास्ट का मोमेंट है, यहाँ से शुरू हुआ, ये चल रहा है, ये प्रेजेंट मोमेंट तक आ गया, अगर सिचुएशन ऐसा है तो वो हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, उसका फॉर्मूला हो जाएगा ये, और एग्जाम्पल क्या है, आई हैव बीन रीडिंग दिस बुक सिंस मॉर्निंग, ये हिंट है आपका, ठीक है, सिंस का मतलब शुरू हुआ है पास्ट में, अभी तक चल रहा है, रेनिंग इट स्टार्टेड रेनिंग इन द पास्ट, अभी तक चल रहा है रेन, तो सिंस वर्ड है मतलब येस्टरडे से शुरू हुआ अभी तक चल रहा है, वी विल यूज इट हैज बीन रेनिंग, आई सेड ना थर्ड पर्सन सिंगुलर में तीन चीज आता है ही शी और इट, तो इसके साथ वी विल यूज Has, बाकी सारों के साथ have, ठीक है, तो ये हुआ आपका present perfect continuous tense, इसके साथ picture क्या है वो भी देख लेते हैं हम, ये जो teaching चल रहा है has been उसका time के साथ हो जाएगा 1 मिनट। Now testing time, this one I forgot, we will do this also, let's see, fill in the blanks with suitable form of present tense, this is present tense practice so we will have that only, when I reach her house I always, ये hint है हमारा, dash her singing, मतलब ये क्या है, habitual truth है, ये habit है, जब भी आते हैं तब भी सुनाई देता है, I always see, what do we read, that I, मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर नहीं है तो एस यूज नहीं करेंगे, एस डबल ई ही रखेंगे यहाँ पे, एस डबल सी, फर्स्ट वन डन, सेकेंड वन, ही डैश स्टडी सिंस मॉर्निंग फॉर द टेस्ट, मतलब मॉर्निंग में शुरू किया लेकिन अभी तक चल रहा है इन द प्रेजेंट, तो वी विल यूज व्हाट, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, ही हैज बीन स्टडिंग बी डब्ल्यू एन बीन स्टडिंग फॉर द टेस्ट सिंस मॉर्निंग, okay, second one done, third one, I dash just now, we already learnt, no, just is the hint over here, just ka matlab hai immediate past mein kuch kaam hua to wo ho jata hai present perfect, to yahan pe likhenge, ye check karenge, I matlab third person singular nahi hai, matlab we will use have, I have
कंटिन्यूअस का कोई चांस नहीं है ना, सिंस वर्ड तो नहीं है, सिंपली प्रेजेंट परफेक्ट. तो आई हैव कम होम फ्रॉम ऑफिस, आई हैव जस्ट कम होम फ्रॉम ऑफिस, जस्ट वर्ड भी ऐड करेंगे. थर्ड वन डन. नाउ फोर्थ वन, दे डैश गो टू स्कूल आफ्टर समर ब्रेक. This one we have to understand that यहाँ पे present tense लिखा हुआ है, तो ये क्या ही करेंगे, we will write they go to school after summer break. Summer break खत्म हो जाने के बाद वो लोग school जाते हैं, हर बार ही जाते हैं, इसीलिए habit. So they go to school. They third person singular नहीं है, third person plural है, तो es नहीं होगा, simply they go to school. Last one for today, she said that the earth dash round the sun. ये क्या है, ये तो fact है, earth revolves राउंड द सन. सो यहाँ पे अर्थ मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो रिवॉल्व्स, revolves, revolves round the sun. So टेस्टिंग टाइम में आपको कितना मिला वो एक बारी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना, ताकि मुझे पता चले कि हाउ फार यू आर प्रिपेयर्ड. ओके, इफ देर इज एनी डाउट डू लेट मी नो. ऑफ कोर्स हाउ मच यू हैव स्कोर्ड आउट ऑफ 5 लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स, सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड हाउ फार यू आर प्रिपेयर्ड फॉर द प्रेजेंट टेंस, सो दैट इन द नेक्स्ट क्लास आई कैन मूव टू द पास्ट फॉर्म्स. ओके, नाउ यू ऑल्सो लेट मी नो वेदर यू लाइक दिस टेंस सीरीज, सो दैट आई कैन कम अप विद द पास्ट वन, और एल्स आई विल मूव ऑन टू सम अदर टॉपिक. Okay, do let me know both these two things, the score and whether you want the test tense part, past and future, in the comment box. Okay, accordingly you will get the next video. Before we end the session, we have your free offers. I'll remind it to you. In case you want me to discuss any question paper, you can share that to me free of cost. It will be discussed in the live classes. Send clear pictures, and this is your email ID where you will share it. Okay, slotskill.contact@gmail.com. Other than that, these are the class timings when you will get your videos, Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, and same timings as is written. And for the private classes, the batch starts from the first week of April and admissions end by the end of April. If you are interested, you will write to this email ID. Okay? And in your classes, in these private classes, literature and language, both topics are taught, and mention your class, of course, if not the others, and written materials you can find Macbeth, Julius Caesar, many things I've already uploaded, Merchant of Venice material, language, grammar, writing skills, you will get it in the website, do check it. Certain links are also given in the description box. Telegram channel in the description box aapko wo mil jayega, aapka what is it, link, you can join that Telegram channel and stay tuned to whatever is happening in the class. Do not forget to like, share and subscribe, and that is all for today. Hope to meet you in the next class again. Thank you so much. Bye bye everyone.